मेरी स्पाइडरमैन वाली कैंडी टूट गई। पापा मेरी स्पाइडरमैन वाली कैंडी टूट गई, अब मुझे नई वाली चाहिए। अरे पिंकी बेटा, इसमें तो बहुत सारे कैंडी बचे मैं हैं। कुछ नहीं जानती पापा, मुझे अभी क्या अभी स्पाइडरमैन वाली कैंडी चाहिए तो चाहिए, नहीं तो मैं आपसे कभी भी बात नहीं करूंगी। ठीक है बेटा, ये लोग लाइक करेंगे तो मैं आपके लिए बना दूंगा। पापा ये जरूर करेंगे। अब मैं जल्दी से अपने पिंकी के लिए स्पाइडरमैन वाली कैंडी बना देता हूँ, नहीं तो पिंकी मुझसे कभी बात नहीं करेगी। पापा अभी तक इन्होंने वीडियो को लाइक भी नहीं किया। नहीं बेटा, ये लोग बहुत अच्छे बिना बोले ही कर देते हैं। तो कर दीजिए। अरे वाह, स्पाइडरमैन वाली कैंडी बन गई। अरे पिंकी बेटा, ये लो आपकी स्पाइडरमैन वाली कैंडी। थैंक यू सो मच पापा, आई लव यू।